ज्यादातर लोगों ने इस बात पर शायद ही ध्यान दिया होगा कि जब भी आप कान खुजाते हो तो आपको खांसी क्यों आने लगती है। या शायद आपने इस चीज का एक्सपीरियंस नहीं किया हो तो मैं आपको बता देता हूँ। जब आप अपने कान को डीप में खुजाते हो तो ये खुजली आपको अपने गले में महसूस होगी और आपको खांसी आएगी। लेकिन आखिर ऐसा होता क्यों है? जब आप कान साफ कर रहे होते हो या कान में खुजाते टाइम कुछ घुसाते हो तो उस टाइम आप एक नर्व को ट्रिगर कर रहे होते हो जिसे वेगस नर्व बोला जाता है। अब वैसे तो वेगस नर्व गले में होती है और ये नर्व होती इसलिए है कि गले में कोई अड़चन हो तो ये ब्रेन को सिग्नल दे सके कि चल भाई आप खांसी करवा। लेकिन इसी वेगस नर्व की कुछ शाखाएं ईयर कैनाल तक भी होती है और इसी वजह से जब हम कान खुजाते हैं तो इन नर्व को ट्रिगर करते हैं और ये ब्रेन तक सिग्नल पहुंचाती है और हमें खांसी आने लगती है। अब भाई कान से उंगली निकालो और सब्सक्राइब करो।